नमस्कार बालक और बालिकाओं, आज हम पढ़ेंगे पक्षियों के नाम। इंग्लिश में बर्ड्स नेम। इस पक्षी का नाम है चमगादड़। इंग्लिश में इसे कहते हैं BAT, बैट। इस पक्षी को कहते हैं सारस। इंग्लिश में इसे कहते हैं CRANE, क्रेन। इस पक्षी को कहते हैं मुर्गा। इंग्लिश में इसे कहते हैं COCK, कॉक। इस पक्षी का नाम है कौवा। इंग्लिश में इसे कहते हैं CROW, क्रो। इस पक्षी का नाम है कोयल। इंग्लिश में इसे कहते हैं CUCKOO, कुकू। इस पक्षी का नाम है बतख। इंग्लिश में इसे कहते हैं DUCK, डक। इस पक्षी को कहते हैं एमू। इंग्लिश में भी इसे EMU, एमू कहते हैं। इस पक्षी का नाम है गरुड़। इंग्लिश में इसे कहते हैं EAGLE, ईगल। इस पक्षी का नाम है राजहंस। इंग्लिश में इसे कहते हैं FLAMINGO, फ्लेमिंगो। इस पक्षी को कहते हैं मुर्गी। इंग्लिश में इसे कहते हैं HEN, hen। इस पक्षी का नाम है धनेश। इंग्लिश में इसे कहते हैं HORNBILL, हॉर्नबिल। इस पक्षी का नाम है गुंजन पक्षी। इंग्लिश में इसे कहते हैं HUMMING, हमिंग, BIRD, बर्ड, हमिंग बर्ड। इस पक्षी को कहते हैं राम चिरैया। इंग्लिश में इसे कहते हैं KINGFISHER, किंगफिशर। इस पक्षी का नाम है मैना। इंग्लिश में भी इसे MYNA, मैना कहते हैं। इस पक्षी का नाम है शुतुरमुर्ग। इंग्लिश में इसे कहते हैं OSTRICH, ऑस्ट्रिच। इस पक्षी का नाम है उल्लू। इंग्लिश में इसे कहते हैं OWL, आउल। इस पक्षी को कहते हैं तोता। इंग्लिश में इसे कहते हैं PARROT, पैरेट। इस पक्षी का नाम है तीतर। इंग्लिश में इसे कहते हैं PARTRIDGE, पार्ट्रिज। इस पक्षी का नाम है मोर। इंग्लिश में इसे कहते हैं PEACOCK, पिकॉक। इस पक्षी को कहते हैं पेंगुइन। इंग्लिश में भी इसे PENGUIN, पेंगुइन कहते हैं। इस पक्षी का नाम है कबूतर।
इंग्लिश में इसे कहते हैं pigeon, पिजन। इस पक्षी का नाम है गोरैया। इंग्लिश में इसे कहते हैं sparrow, स्पैरो। इस पक्षी को कहते हैं हंस। इंग्लिश में इसे कहते हैं swan, स्वैन। इस पक्षी का नाम है गिद्ध। इंग्लिश में इसे कहते हैं vulture, वल्चर। इस पक्षी का नाम है कठफोड़वा। इंग्लिश में इसे कहते हैं woodpecker, वुडपेकर। इस पक्षी को कहते हैं टुकेन। इंग्लिश में भी इसे toucan, टुकेन कहते हैं। तो यह थे कुछ पक्षियों के नाम। जाते जाते लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिए। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में। नमस्कार।